बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक अदद पतीली ले लेंगे, उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल डाल दें। ठीक है, फ्लेम फुल तेज़ रखेंगे। ये हमारे पास कद्दू हैं जो हमने काट के रख लिए। अब हम इनको ऐड कर देंगे इस पतीली के अंदर। इस तरीके से आपने कद्दू जो है वो इस तरह से ऐड कर लेना। ये जो बर्तन है इसको रख देंगे सिंक के अंदर। हमें एक अदद ये चाहिए होगा पैंथा। इस कद्दू के अंदर हम लोगों ने एक अदद टमाटर काट के डाल देना। ठीक है, फिर उसके बाद हल्का सा नमक और मिर्च इसमें ऐड करेंगे। ये टमाटर ले लेंगे और ये इसके अंदर हम ऐड करेंगे। ठीक है, अब इसके अंदर हम लोग थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे और लाल मिर्च ऐड कर लेंगे। ठीक हो गया। अब ये अपने पानी के अंदर ही तैयार हो जाएगी। इसमें हल्का सा पानी ऐड कर देंगे। बस ये भी थोड़ी देर में तैयार हो जाएगा। तो रोटी बना लेंगे। क्या चाहिए होगा हमें? तवा गर्म होने का वेट करेंगे और सालन आपके सामने है जो देखो तैयारी के मरहल में है। तो पैना तो भराओ तुसी इंज ही करके तो हांडी पकानी है। ठीक है, घर तुहाडे कुछ पिया होवे ना पिया होवे तुसी इंज करके अपनी हांडी रोटी कर सकते हो। ठीक है, बस इन 5 मिनट पकावांगे तो इंशाल्लाह ये तुहाडा सालन जिहड़ा तैयार है।
इसको कवर कर देंगे, आँच हल्की कर देंगे। पाए तो है नहीं है, सब्ज़ी है, दस्ती पक जाएगी। थैंक यू।